अरे शीतल बेटा कौन है? नमस्ते अंकल जी। अरे पापा, मैंने आपको बताया था ना मेरी स्कूल की फ्रेंड की रिंकी, वो यही है। देखो बेचारी कहाँ की कहाँ रह गई और मैं कहाँ पहुँच गई। क्या ये तुम्हारी फ्रेंड है? क्या तुमने इसे बताया नहीं? आजकल के टाइम में सूट कौन पहनता है? ऐसे सूट पहन के जैसे नौकरानी के लिए इंटरव्यू देने आई हो। अरे शीतल बेटा, तुम्हारे स्कूल में इतने लो स्टैंडर्ड बच्चे पढ़ते थे क्या, जिनको कपड़े पहनने तक की तमीज नहीं है? उनको पता नहीं है कि अगर किसी के घर जाते हैं तो वेल ड्रेस होके जाते हैं, ऐसे सूट पहन के कौन जाता है? अरे रिंकी पूरा मत मानी, वो क्या है ना, मेरे पापा की मजाक करने की आदत है। अरे शीतल बेटा जल्दी दरवाजा। रुक बेटा, मैं शंकर भगवान वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपका घर में मां मर जाएंगे। अगर वीडियो को लाइक किया, चैनल को सब्सक्राइब किया तो आपका दिन अच्छा रहेगा और घर में खुशखबरी मिलेंगे और परीक्षा में एग्जाम में पास कर दूंगा।